सके दो सके दो सके दो सके दो सके दो सके दो। भैया दो दे दो। अरे मैडम सामान नहीं बेच रहा है, भीख मांग रहा है, भीख मांगने का न्यू स्टाइल है। सक दो सक दो सक दो सक दो। लेकिन आप बोल क्या रहे हो? सक दो का मतलब 100 की पत्ती दो और यहाँ से फुट लो।